हेलो एवरीवन, वेलकम टू प्योर देसी चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ बिहार और झारखंड की फेमस और दिल से जुड़ी लिट्टी चोखा की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमने लिया है चना का सत्तू। इसमें डालेंगे थोड़ा नमक, प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जिसे हमने एक साथ पीस लिया है ताकि मिर्च मुंह में ना आए। थोड़ा सा अजवाइन और कलौजी, जिसे हमने हाथों से हल्का मसल कर डालेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा नींबू का रस और 1 चम्मच सरसों का तेल, जो इसका असली बिहारी टेस्ट लाएगा। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लें। ये रेडी है हमारा लिट्टी का स्टफिंग। अब एक सॉफ्ट गेहूं का आटा गूंथ लीजिए, नॉर्मल जैसे रोटी के लिए करते हैं। फिर छोटी छोटी लोइयां बनाएं और हर लोइये में सत्तू का मसाला भर के गोल शेप दें, जैसे आप कचौरी बनाते हैं। आप इसे डीप फ्राई या एयर फ्राई या भट्टी में बेक कर सकते हैं। मैं यहाँ इसे फ्राई कर रही हूँ, थोड़ा हेल्दी टच के लिए। अब बनाते हैं चोखा, जो लिट्टी का फ्रेंड है। यहाँ पे टमाटर मैंने कुछ गैस पे सेक लिए हैं, इसका छिलका हटा लेंगे और साथ ही हरी मिर्च हल्का सेक लें। उबले हुए आलू को मैश कर लें। अब इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन वही पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, मैश किया हुआ टमाटर और आलू, बारीक कटा हरा धनिया भी डालिए साथ में। और अब चोखा में एक छोटी सी पीस 1 चम्मच सरसों के तेल में थोड़ा सा जीरा डालकर हल्का सा छौंक लगाया है, जिससे अब हम मैश्ड आलू टमाटर में मिला रहे हैं। इसे चोखा का स्वाद दुगना हो जाएगा। और लास्ट में प्याज, जो बिहारी चोखा का असली स्वाद देता है। सबको अच्छे से मिला लीजिए और बस चोखा भी हो गया है रेडी। लिट्टी और चोखा दोनों तैयार है। इस बिहारी स्पेशल डिश का मज़ा लीजिए घर पर। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले देसी स्वाद के साथ।